गुड मॉर्निंग क्लास, इट इज़ अवर साइंस वीडियो क्लास 8 पार्ट 11. स्टूडेंट, इन अवर प्रीवियस वीडियो वी आर डिस्कसिंग अवर फर्स्ट चैप्टर विच इज़ क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट. सो एंड इन वन वीडियो मैंने आपको सारा रिवाइज करा चुकी हूँ एक वीडियो में कि क्या वट इज़ अ क्रॉप एग्रीकल्चर and their season in which they sow. Okay? And we are discussing about some natural method of soil replenishment and some artificial methods. Students, I have some notes for you through which you can easily understand. In just short way, okay? So first crop. What is crop? Same variety of plants which large cultivation in large quantity on large scale. मतलब कि same variety के plants जिनका large cultivation कराते हैं एक large quantity area में. आप एक ही वर्ड से आप पूरा डिफाइन कर सकते हो सेम वेराइटी ऑफ प्लांट. एंड यू नो दैट क्रॉप का हमेशा लार्ज कल्टीवेशन होता है. लार्ज कल्टीवेशन सो इट नीड्स अ लार्ज स्पेस, लार्ज क्वांटिटी, लार्ज एरिया. नेक्स्ट वी डिस्कस सम एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चर इंक्लूड रेयरिंग ऑफ कैटल एंड यूज ऑफ एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट. रेयरिंग ऑफ कैटल विच मीन्स management of animals, those animals which are used in the crop production, they are known as the rearing of cattle, which defines the management of those animals which are used in the crop production. Next, agriculture include use of agriculture implement means tools which used in production of crop. Then we discuss some horticulture definition. Horticulture include production of vegetable, fruits and flower. It's a horticulture. Vegetable, fruits or flowers the production is a horticulture. Next, crop season. There are two seasons we already discussed about, and they are the kharif season and rabi season. Kharif season which cultivated in June or harvested in October. June, you can easily give the answer if some crops are sown in the June. So they are obviously they are summer crops. And which crops are come in summer like maize, rice, etc. Next we discuss some Rabi season crops. Rabi season which cultivated in October and harvested in April, and these are winter crops. If they are winter crops, so what type of crops are comes in Rabi season? Mustard and pea and many more. Then we discuss about some agriculture implement. I am just revising you in a short way so you can easily memorize it. Agriculture implement, I already told you these are the tools which used in the production of crop production. And what type of tools are used, like hoe, plow is done by plugging, leveling, shovel. And why all these tools are used in the crop production? First, to level the ground. Second, increase soil fertility and to increase the humus. And the most important is loosening the soil. Loosening the soil for due to which the soil can easily trap air and water. Okay, so these
we already discussed in our previous video. These topics we already discussed in our previous video. And now let's move on to a new topic, which we are discussing some nutrient, how the soil get nutrient, and it includes two methods: first natural, second artificial. In natural we done crop rotation, mixed cropping or feed fallow. Again I am revising you crop rotation, like rotation of a crop, and different types of crop grown in the same field. एक पहले फर्स्ट टाइम एक सीजन में राइस को कल्टीवेट कराया, नेक्स्ट सीजन पोटैटो, थर्ड सीजन लेग्यूमिनस क्रॉप, ड्यू टू विच द सॉइल गेट नरिश फ्रॉम द रूट्स ऑफ दैट डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप. नेक्स्ट वी डिस्कस मिक्स्ड क्रॉपिंग. मिक्स्ड क्रॉपिंग मीन्स सेम फील्ड में बट इन अ डिफरेंट रो डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन, so it is known as mixed cropping. Then we discuss peat fallow. Peat fallow, at one time only one type of crop are grown and the land is left over for several months, due to which some decomposition of organic material take place with the help of bacteria and the soil get nourished. We हमने ये सारे टॉपिक कवर कर लिए थे. आई एम जस्ट रिवाइज्ड यू. नेक्स्ट हमने देखा था एडिंग मैन्यूअर और फर्टिलाइज़र. मैन्यूअर जो है नेचुरल सोर्स है, नेचुरल सोर्स ऑफ ऑप्टेन होता है. मैंने आपको बताया था यू कैन प्रिपेयर इट होम आल्सो बिकॉज इट कंसिस्ट ऑफ वेस्ट ऑफ वेजिटेबल पील्स. पील्स मीन्स जो सब्जी और फ्रूट्स के जो छिलके होते हैं, दे आर कॉल्ड एज पील्स एंड फ्रूट पील्स. एंड दे आर ऑल्सो ऑप्टेन फ्रॉम डेड प्लांट, एनिमल बॉडीज. फिर देन दे आर कैप्ट फॉर इन अ पिट विच इज़ लाइक अ मटका एंड द एक्शन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म टेक प्लेस. देन वी डिस्कस सम टाइप्स ऑफ मैन्यूअर लाइक फार्म यार्ड, ग्रीन मैन्यूअर एंड कंपोजिट मैन्यूअर. ओके, फार्म यार्ड मैन्यूअर विच इज़ अ डीकम्पोज ऑर्गेनिक वेस्ट of dung, urine of which is the waste of animal, it's known as farmyard manure. Okay, these all types of manure, why we used? Because it increase the humus, which is rich in nutrients, it's known as humus. Next, green manure. मैंने आपको बताया था कि जो लेग्यूमिनस क्रॉप्स, जो दालें होती हैं, दे आर नॉट कट फ्रॉम द रूट, दे आर कट अप रूटेड. मीन उनकी जो रूट है वो सॉइल में प्रेजेंट होती है एंड दे स्टार्ट डीकम्पोजिंग विद द हेल्प ऑफ बैक्टीरिया एंड एक्ट एज अ मैन्योर. नेक्स्ट इज कंपोजिट. कंपोजिट सेम एज अ फार्म यार्ड मैन्योर बट इट इंक्लूड वेजिटेबल पीस, स्ट्रॉ, हे, प्लांट and it preserved in the soil like this and covered with the soil, due to which the microorganism take place. Next जो हमारा आज का टॉपिक है वो है एडिंग फर्टिलाइजर. अभी जो हमने मैनुअल पढ़ा ये सब ऑर्गेनिक है, मीन्स ये नेचुरली ऑब्टेंड होते हैं, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, दे डोंट हैव एनी साइड इफेक्ट. नेक्स्ट है अब एडिंग फर्टिलाइजर. अभी वो हम नेचुरली ऑब्टेंड हो रहा था फर्टिलाइजर, दे आर मैनमेड. मैनमेड है ऑब्वियस, दे आर प्रिपेयर्ड इन द फैक्ट्रीज. फैक्ट्रीज और जो मैन्यूअर है वो हम इट कंसिस्ट ऑफ मैनी मैन्यूअर कंसिस्ट ऑफ मैनी टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट, बट जो फर्टिलाइजर है वो किसी एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम को कवर अप करने के लिए यूज होती है. लाइक जैसे एग्जांपल किसी स्टूडेंट के मार्क्स कम है तो किसी एक सब्जेक्ट पे फोकस करेगा टू गेट द मार्क्स. सो एज अ फर्टिलाइजर किसी चीज़ में, किसी क्रॉप में अगर किसी की कमी हो रही है तो हर डिफरेंट टाइप्स ऑफ
डिजीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम के लिए एक स्पेसिफिक फर्टिलाइजर होता है विच सप्लाई स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट। एक टाइप के न्यूट्रिएंट के लिए हर फर्टिलाइजर अलग होता है। फर्टिलाइजर केमिकल सब्सटेंस है, देन इट मीन्स इट प्रिपेयर्ड इन इट इज़ अ मैनमेड। अगर मैनमेड है तो इट मीन्स इट मेड इन द फैक्ट्री, इट्स अ मैनमेड सब्सटेंस प्रोड्यूस्ड इन फैक्ट्रीज। एंड मेजर डिफरेंस इन फर्टिलाइजर एंड मैन्यूअर इज इट एक्ट फॉर अ स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट और मैन्यूअर इज फॉर ऑल द क्रॉप। हम मैन्यूअर को हर किसी क्रॉप में डाल सकते हैं, पर फर्टिलाइजर को किसी स्पेसिफिक क्रॉप में। अगर जैसे किसी में पेस्ट लग गए हैं तो हमें वो फर्टिलाइजर यूज़ करना होगा विच रिड्यूस द पेस्ट। और अगर रोडेंटिसाइड्स तो हम रोडेंटिसाइड वाला पेस्टिसाइड यूज़ करेंगे। देन देयर आर सम कॉमन एग्जांपल्स लाइक नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम। नाउ स्टूडेंट, यू कैन क्लियरली सी दैट दीज आर द नेम ऑफ द केमिकल्स एंड सो दे आर मैन मेड एंड प्रिपेयर्ड इन द लेबॉरेटरी। और हमने जो पढ़ा था ये फार्मयार्ड ग्रीन एंड कंपोजिट मैन्यूअर टाइप, ये सारे नेचुरली ऑब्टेन होते हैं बिकॉज दे कंसिस्ट ऑफ वेजिटेबल बीज, ह्यूमन वेज, एनिमल वेज एक्सेट्रा। नेक्स्ट, सो ये था हमारे कि हम सॉइल को किस तरीके से नॉरिशमेंट प्रोवाइड कराते हैं। नेक्स्ट वीडियो वी विल कवर सम डिफरेंस बिटवीन दैम एंड हाउ मेनी मेथड्स आर इंक्लूडेड। ओके।